हम लोग खुद से ही घर पर एसी का फ्रेम बना रहे हैं। एसी लगता है तो उससे पहले उसका एक फ्रेम तैयार होता है। किसी भी तरह के टूल से काम करने से पहले प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। मास्क और ये हम लोग उठाएंगे अपना उठाएंगे। अब इन मस्त मस्त लकड़ियों से अब हम फ्रेम बनाने का ट्राई कर रहे हैं कि हमारा फ्रेम जो है सही बना है या नहीं। उसको चेक करते हैं पहले। ये काले काले पेज यस अंदर ही रह गई, ये टूट गई है।
चला मेरा चला दीवार काट के कोई ना कोई करके माफ करो। सामान रखिए